ପରୀକ୍ଷା ଆମ ଜୀବନର ଅଂଶବିଶେଷ ଭଳି ପରୀକ୍ଷାରୁ ପ୍ରାପ୍ତ ଅଭିଜ୍ଞତା ଆବଶ୍ୟକ ବେଳେ କାମରେ ଲାଗେ ବୋଲି ପରୀକ୍ଷା ପେ ଚର୍ଚ୍ଚାର ପଞ୍ଚମ ସଂସ୍କରଣରେ ନବମରୁ ଦ୍ୱାଦଶ ଶ୍ରେଣୀ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଉଦ୍ବୋଧନ ଦେଇ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି କହିଛନ୍ତି। ତାଲକଟର ଷ୍ଟାଡିୟମରେ ପିଲାଙ୍କୁ ଦେଶରେ ହେବାକୁ ଥିବା ଏପ୍ରିଲ ମାସର ଉତ୍ସବ ଅବସରରେ ଶୁଭକାମନା ଜଣାଇବା ସହ ପରୀକ୍ଷାକୁ କେମିତି ଉତ୍ସବରେ ପରିଣତ କରାଯାଇପାରିବ ତାହା ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି। ପରୀକ୍ଷା ସମୟରେ ଭୀତତ୍ରସ୍ତ ପରିବେଶରୁ ଦୂରେଇ ରହିବାକୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀମାନଙ୍କୁ ପରାମର୍ଶ ଦେଇଛନ୍ତି। ସେ କହିଛନ୍ତି, ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ଅନୁକରଣ କରିବା ଅନାବଶ୍ୟକ, ଯାହା କରୁଛ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଆତ୍ମବିଶ୍ୱାସର ସହ କର। ମୋର ବିଶ୍ୱାସ, ଏଭଳି କଲେ ତୁମେ ମହୋତ୍ସବ ମିଜାଜରେ ଥିବା ଭଳି ପରୀକ୍ଷା ଦେଇପାରିବ। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ପୁଣି କହିଛନ୍ତି ଯେ ପାଠପଢ଼ାର ମାଧ୍ୟମ ସମସ୍ୟା ନୁହେଁ, ମାଧ୍ୟମ ଉପରେ ମନୋନିବେଶ କରିବା ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ। ଅଫ୍ଲାଇନ୍ରେ ଯାହା ପଢ଼ାଯାଏ ଅନ୍ଲାଇନ୍ରେ ମଧ୍ୟ ତାହା ପଢ଼ାଯାଏ। ଏହାର ଅର୍ଥ ମାଧ୍ୟମ ସମସ୍ୟା ନୁହେଁ, ଯଦି ବିଷୟବସ୍ତୁ ପ୍ରତି ମନୋନିବେଶ କରାଯିବ ପାଠ ଧରିବାରେ କୌଣସି ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିବ ନାହିଁ। ଅନ୍ଲାଇନ୍ ଶିକ୍ଷା ଜ୍ଞାନ ଆହରଣ ପାଇଁ ନୀତି ଉପରେ ପର୍ଯ୍ୟବେସିତ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଅଫ୍ଲାଇନ୍ ଶିକ୍ଷା ଜ୍ଞାନ ଆହରଣ ଏବଂ ପ୍ରୟୋଗ ଆଧାରିତ ହୋଇଥାଏ। ଆପଣଙ୍କୁ ଶୃଙ୍ଖଳିତ କରିବା ଲାଗି ଅନ୍ଲାଇନ୍ ଟୁଲ୍ଗୁଡ଼ିକୁ ବ୍ୟବହାର କର। ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି ପ୍ରସ୍ତୁତି କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ 6-7 ବର୍ଷ ଧରି ଭାରତର ସବୁ ପ୍ରାନ୍ତର ଶିକ୍ଷକ ଓ ଛାତ୍ରମାନଙ୍କ ସହ ବିଚାର ବିମର୍ଶ କରିଛୁ। ଏହି ନୀତି ଭାରତର ନାଗରିକମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଇଛି। କ୍ଷେତ୍ର ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଥିଲେ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି ତୁମମାନଙ୍କୁ ନୂତନ କ୍ଷେତ୍ରଗୁଡ଼ିକର ମାର୍ଗଦର୍ଶନ କରାଇବ। ଜୀବନର ଅବିଚ୍ଛେଦ ଅଙ୍ଗ ହୋଇଥିବାରୁ ଖେଳକୁଦକୁ ମଧ୍ୟ ଏଥିରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରାଯାଇଛି। ଦକ୍ଷତା ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱରେ ଅତୀବ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଯୁକ୍ତି ବିଦ୍ୟା କ୍ଷତିକାରକ ନୁହେଁ, ଏହାର ଫଳପ୍ରଦ ବ୍ୟବହାର କରାଯିବା ଉଚିତ। ଆଜି ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀମାନେ 3D ପ୍ରିଣ୍ଟର ବିକଶିତ କରି ବୈଦିକ ଗଣିତ ପାଇଁ ଆପ୍ ଚଳାଉଛନ୍ତି। ସେମାନେ ନିପୁଣତାର ସହ ପ୍ରଯୁକ୍ତି ବିଦ୍ୟାର ଉପଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି ବୋଲି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି। ଅଭିଭାବକମାନଙ୍କୁ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କରି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି, ଆପଣମାନଙ୍କ ପ୍ରତ୍ୟାଶା ଓ ଅପୂରଣୀୟ ଅଭିଳାଷ ସବୁକୁ ପିଲାମାନଙ୍କ ଉପରେ ଲଦି ଦିଅନ୍ତୁ ନାହିଁ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ପିଲା ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର, ପ୍ରତ୍ୟେକ ପିଲାଙ୍କର ବିଶେଷ ମେଧା ଏବଂ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଅଭିଳାଷ ରହିଛି। ସେମାନଙ୍କ ଉପରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ଆକାଂକ୍ଷା ସବୁକୁ ଲଦି ଦିଅନ୍ତୁ ନାହିଁ। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଯେ ବେଳେବେଳେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଗ୍ରହଣ କରିବା ସମୟରେ ଶିକ୍ଷାର୍ଥୀମାନେ ଅସୁବିଧାର ସମ୍ମୁଖୀନ ହୁଅନ୍ତି, ତେଣୁ ଶ୍ରେଣୀରେ ଯାହା ଶିଖୁଛ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ଆଉଥରେ ସେସବୁକୁ ଆଲୋଚନା କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ସଭିଏ ଏକ ସମୟରେ ଜ୍ଞାନ ଆହରଣ କରିପାରିବେ। Good morning, Honorable Prime Minister Sir. My name is Kiranpreet Kaur of Class 10th. I study in Doon Public Senior Secondary School, Kalyan, Sukha, District Bathinda, Punjab. Sir, my question to you is, how do I deal with my family's disappointment if my results are not good? I don't have negativity against my parents, because I know they need more reassurance than I do. Thank you, sir. Please guide me. Dhanyavad, Kiranpreet. Honorable Prime Minister, sir, like many of us, Roshni and Kiranpreet also find it a challenge to deal with the expectations of their parents and teachers. We look forward to your advice, Honorable sir. रोशनी, क्या कारण है कि आपने जब ये सवाल पूछा तो सबसे ज्यादा तालियां बजी? क्या कारण है? मुझे लगता है कि आपने सवाल स्टूडेंट के लिए नहीं पूछा है, आपने बड़ी चतुराई से पेरेंट्स और टीचर के लिए पूछा है। और मुझे लगता है कि आप चाहती हैं कि मैं आज यहाँ से हर एक के पेरेंट्स को और टीचर्स को कुछ यहाँ से कह दूं, ताकि आपके काम आ जाए। इसका मतलब कि आप पर प्रेशर है टीचर का, आप पर प्रेशर है पेरेंट्स का, और इसलिए आपको उलझन है कि मैं मेरे लिए कुछ करूं कि उनके कहने पर करूं। अब उनको समझा नहीं पा रहे हैं और मैं अपना छोड़ नहीं पा रहा हूं, ये आपकी चिंता मैं महसूस कर रहा हूं। मैं सबसे पहले तो पेरेंट्स को और टीचर्स को ये जरूर कहना चाहूंगा कि कृपा करके आप मन में सपने
लेकर के जीते हैं या तो जो सपने आपके खुद के अधूरे रह गए हैं, आप जो करना चाहते थे अपने विद्यार्थी काल में, आप जो अपने जीवन में करना चाहते थे वो नहीं कर पाए, और इसलिए दिन रात आपको लगता है कि बस इसको तो वो बना के रहूंगा, यानी आप अपने मन की बातों को, अपने सपनों को, अपनी अपेक्षाओं आकांक्षाओं को अपने बच्चे में एक प्रकार से इंजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। बच्चा आपको रिस्पेक्ट करता है, माँ बाप की बात को बहुत महत्व देता है। दूसरी तरफ टीचर कहते हैं कि देखिए तुम्हें ये करना है, तुम ये करो, हमारे स्कूल में तो ये है रहता है, हमारी तो ये परंपरा है, आपका मन कुछ तीसरा ही करता है। और ज्यादातर हमारे बच्चों के विकास में ये जो कंफ्यूज और कॉन्ट्राडिक्टरी जो प्रभावों के बीच में उसे गुजरना पड़ता है, ये उसके लिए बहुत बड़ी चिंता का विषय होता है। और इसलिए पुराने जमाने में टीचर का परिवार से संपर्क रहता था, परिवार के हर लोग को टीचर जानते थे, और परिवार भी अपने बच्चों के लिए क्या सोचता है उसे टीचर परिचित होते थे, टीचर क्या करते हैं कैसा करते हैं वो उसे पेरेंट्स परिचित होते थे। यानी एक प्रकार से शिक्षा, एक चाहे स्कूल में चलती हो, शिक्षा घर में चलती हो, हर कोई एक ही प्लेटफॉर्म पर होता था। और उसके कारण अब क्या हुआ है, उसको जानने समझने का प्रयास नहीं करते हैं और हम उसको धक्का मारते जाते हैं तो कहीं ना कहीं वो लड़खड़ा जाता है। और इसलिए मैं रोशनी के माध्यम से सभी पेरेंट्स को, सभी टीचर्स को कहना चाहूंगा कि आप अपने मन की आशा अपेक्षा के अनुसार अपने बच्चों पर बोझ बढ़ जाए इससे बचने का प्रयास करें। उनकी और हर बच्चे के पास एक स्ट्रेंथ होती है, हर माँ बाप को स्वीकारना होगा कि आपके तराजू में वो फिट हो या ना हो, लेकिन परमात्मा ने उसको किसी न किसी विशेष ताकत के साथ भेजा है, उसके अंदर कोई सामर्थ्य है। ये आपकी कमी है, ये आपकी कमी है कि आप उसके सामर्थ्य को पहचान नहीं पाते हो, ये आपकी कमी है कि आप उसके सपनों को समझ नहीं पा रहे हो, और इसलिए दूरी वहीं से बन जाती है। और मैं चाहूंगा बच्चों से कि आप प्रेशर के बीच भी, अब ये तो मैं नहीं कहूंगा कि मां बाप का मत सुनो, मैं ये तो नहीं कहूंगा टीचर की बात मत सुनो, ये तो सलाह ठीक नहीं होगी, सुनना तो है ही है, वो जो कहते हैं उसको समझना है, लेकिन हमें उन चीजों को स्वीकार करना है जो हमारे भीतर बहुत सहज रूप से, आपने देखा होगा धरती भी वैसे तो निर्जीव लगती है, एक बीज बोएंगे तो उसमें से कुछ नहीं निकलता है, लेकिन उसी धरती पर दूसरा बीज बोएंगे तो बहुत कुछ निकल के आता है, बहुत बड़ा वटवृक्ष बन जाता है। दोष धरती का नहीं है, कौन सा बीज बोया है उस पर है। और इसलिए आपको पता है कि कौन सी चीज आप आसानी से अड़प कर लेते हैं, कौन सी चीज आपको मन के साथ एकदम उसमें आगे बढ़ जाते हैं, आप जी जान से उसमें जीतते जाइए, आपको कभी बोझ महसूस नहीं होगा। और शुरू में रुकावट आएगी, लेकिन बाद में परिवार गर्व करने लग जाएगा, हाँ हम तो सोचते थे कि इसमें ये बहुत अच्छा किया, आज तो हमारा नाम रोशन हो गया, चार लोगों के बीच में बैठते हो तो तारीफ होती है, जो कल तक आप कोई ताकत को स्वीकार नहीं करते थे वो आने वाले समय में आप ही के ताकत का गौरवगान करना शुरू कर देंगे। और इसलिए आप हंसते खेलते उमंग के साथ जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करते हुए, अतिरिक्त जो सामर्थ्य है उससे जोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे, आपको बहुत फायदा होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, सकल खबर।